हेलो दो मेरे अंदर का राक्षस बाहर आ गया, सॉरी दोस्तों। हेलो, कैसे हो सब लोग? तो अभी मेरे इस पे बच जाना, मैंने टोपी वोपी पहनी थी सब कुछ, तो बता नहीं सकता मैं मेरी हालत क्या थी। तो गाइस देखो, मैं ना लेके आ गया हूँ अपना। तो सुनो, पता है तुम लोगों को, यहाँ पे ना पहली बार मैंने अपनी वो ली है, मतलब लाइक कफ सिरप और समथिंग। तो वो मैंने कफ सिरप ली 6 pounds 30 pence, इंडियन रुपीज़ में 735 रुपीज़। अभी ही मैंने ऐसे ही आज ही के रेट पे मैंने आज ही के रेट पे मैंने ये चेक की, और ये है 150 ml। देखो 150 ml 6 pounds 30 pence। इतनी, ये जुकाम मिटाने के लिए 700 रुपये। देखो, जुकाम से ज़्यादा तो मुझे ये दवाई पीने में जुकाम हो जाएगा, ये जुकाम से ज़्यादा मुझे ये गले में लड़ेगी। अब पीने के बाद भी मेरे को खराश रहेगी इसकी, क्योंकि